बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें। मेरी दुआएं आपकी सेहत के लिए हमेशा आपके साथ हैं। बदलता मौसम, गर्मी से सर्दी और सर्दी के इस मौसम में नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले की खराबी, आँखों में दर्द, सर में दर्द, इस तरह के मसाइल अक्सर लोगों को हो जाते हैं। इस तरह की तकलीफ़ हो जाती हैं। तो नज़ला, ज़ुकाम और बुखार और खांसी, इस तरह के मसाइल के लिए, इस तरह की बीमारी के लिए आज मैं आपके लिए दो मेडिसिन लेके आया हूँ जिनका मैं आपको तारफ़ करवाने लगा हूँ। अगर आप या आपका कोई अज़ीज़ नज़ला, ज़ुकाम, मौसमी बहार, इस तरह की अलामात से दो चार है, इस तरह की बीमारी से परेशान है, तो आप ये दोनों अद्वियात इस्तेमाल करके ठीक हो सकते हैं। इन बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। मेडिसिन का तारुफ करवाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि आपके साथ साथ दूसरे लोग भी इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। प्यारे दोस्तों, बदलता मौसम हो, सर्दी का मौसम हो, गर्मी का मौसम हो या कोई भी मौसम हो, इस मौसम में, बदलते मौसम में अगर किसी को नज़ला ज़ुकाम हो जाता है और उसके साथ आँखों से पानी, नाक से पानी, सर में दर्द, गले में दर्द और बुखार जैसी कैफियत हो जाती है, तो इन तमाम अलामात को ख़त्म करने के लिए, इस बीमारी पर काबू पाने के लिए आपने जो सबसे पहले मेडिसिन इस्तेमाल करनी है, वो आपने इस्तेमाल करनी है ये वाले ड्राप्स मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये वाले ड्राप्स हैं जी, इनका नाम है HR नंबर 5। ये मैं आपको करीब करके दिखा रहा हूँ, HR नंबर 5। ये वाले ड्राप्स पीने के लिए ड्राप्स हैं जनाब। ये ड्राप्स आपने किसी भी होम्योपैथिक शॉप से ले लेने हैं और 15 कतरे हर 2 या 3 घंटे के बाद आधे कप नीम गर्म पानी में डाल के पीते जाएं। और इसके साथ साथ आपने इस्तेमाल करना है, एक कराची की कंपनी का सिरप है, ये जनाब सीनॉक्स इसका नाम है, सीनॉक्स सिरप है। मैक्टम होम्यो कराची की फार्मेसी है, उसका ये सिरप है। ये आप इस्तेमाल करेंगे। इसके साथ साथ 4-4 घंटे के बाद 1 चम्मच सिरप छोटे आधे कप नीम गर्म पानी में डालकर इस्तेमाल करेंगे, तो आपको इन तमाम तकालीफ से, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, मौसमी बहार, सर में दर्द, आँखों में दर्द, गले में दर्द, इस तरह की जितनी भी अलामात हैं उनसे निजात मिल जाएगी। नज़ला ज़ुकाम की वजह से अगर आपको बुखार हो जाता है और बुखार की वजह से आपको सर्दी लगती है, हड्डियों में, पट्टों में दर्द होता है, तो भी यही ड्राप्स आपके काम आएंगे। यही ड्राप्स आप पिएंगे तो आपको बुखार से भी आराम आ जाएगा और जो सर्दी लगती है वो भी दूर हो जाएगी। तो ये वाले ड्राप्स आपने इन तमाम अलामात के लिए इस्तेमाल करने हैं। नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और मौसमी बुखार, इस तरह की अलामात में किसी भी मरीज़ के साथ मुख्तलिफ़ अलामात हो सकती हैं। किसी को सर्दी लगती है, किसी को नज़ला ज़ुकाम की वजह से गर्मी भी लगना शुरू हो जाती है और किसी को प्यास लगती है, किसी को प्यास नहीं लगती। तो अगर कोई भी अलामत हो, इनमें अलामत में से कोई भी अलामत हो, तो आप ये वाले ड्राप्स इस्तेमाल कीजिएगा। इंशाल्लाह आपको इससे ज़रूर फ़ायदा होगा। दूसरे नंबर मैंने आपको ये जो सिरप बताया है, सीनॉक्स सिरप है, कराची की कंपनी है, बड़ा अच्छा इसका रिज़ल्ट है। मैं अपने पेशेंट्स को ये दोनों चीज़ें बड़े एतमाद से इस्तेमाल करवाता हूँ। तो आप ये दोनों मेडिसन इस्तेमाल करके नज़ला, ज़ुकाम और मौसमी बुखार, इस तरह की अलामात से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं, इस तरह की अलामात को दूर कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपसे ज़िक्र किया कि ये जो ड्राप्स हैं HR नंबर 5, ये वाले ड्राप्स होम्योपैथिक के ड्राप्स हैं और दूसरा जो सिरप है ये भी होम्योपैथिक का सिरप है। तो ये दोनों ड्राप्स आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप से, होम्योपैथिक स्टोर से आसानी से मिल जाएंगे। आप ये अपने लिए या अपने बच्चों के लिए इस्तेमाल करके इन अलामात पर काबू पा सकते हैं। ये मेडिसिन इस्तेमाल करके अगर आपको इन अलामात से आराम आ जाता है, आपकी अलामत ठीक हो जाती हैं, आपका नज़ला, ज़ुकाम और मौसमी बहार आपका ठीक हो जाता है, तो बड़ी अच्छी बात है। वगरना आपको हर सूरत में अपने डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करना चाहिए। आज के लिए इतना ही। उम्मीद है वीडियो आपने पसंद किया है। वीडियो पसंद किया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि आपके साथ साथ दूसरे लोग भी इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। मिलते हैं जल्द ही नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।